रहेगा धुआं तो ऐसा में ऐसा में कौन जान रहा है इतना धुआं निकले दिखा के मछली धुआं से दिखाई दे कई तरह बकलन था मछली पकड़ेगा तो पैसा लेके फालतू वीडियो ले अरे यार समझदार है ये तो यार ये ना जरा समझदार बनना किसी तरह आएगा ज़्यादा समझदार बनते करे हाल देखो भाई इसी में मछली मिलती है लेकिन मिली नहीं देख से जाए मैं मिला है कि ना मिला हमें इतना लगा था काई की भाग जाए ऐसे जाल में ही मछलियाँ मिलती हैं भाई लोग देख लो ये ऐसे ही है इसमें नहीं है लड़कियों वाला चालू करेगा हैं लड़कियों वाला चालू करेगा